और अब आगे बढ़ते हुए देखते हैं तो रियल कहानी शुरू होती है। 1940 में एक रशियन अमेरिकन इन्वेंटर इगोर सिकोर्स्की पहली दफा VS-300 हेलीकॉप्टर को लॉन्च करते हैं, जो मैन्ड भी था और एक प्रॉपर टाइम के लिए आसमान में उड़ पाया। और बस क्या था, उसके बाद मिलिट्रीज, कमर्शियली और न जाने कहां हेलीकॉप्टर्स का यूज होना शुरू हो पाया। तो आपको हेलीकॉप्टर की ये कहानी कैसी लगी? और मैं आपको एक होमवर्क दे रही हूँ, हेलीकॉप्टर्स में थॉमस एडिसन का भी एक हाथ था। आप जाइएगा और पता करिएगा कैसे।